यह एक पावर टूल्स टिंगर स्विच है। इसका उपयोग इलेक्ट्रिक ड्रिल मशीन या अन्य पावर टूल्स मशीन में इसका उपयोग किया जाता है। यह एक साधारण सा दिखने वाला स्विच बहुत कुछ काम करता है। इसके लिए हम इस स्विच को अब कैसे रिपेयर किया जाता है यहाँ पर आपको दिखाया जा रहा है। ध्यान से देखिएगा। पहले यहाँ उसके बैक साइड में 2 स्क्रू लगे हुए हैं। इसे पहले खोल लीजिए। ये खोलने के बाद में यहाँ देखिए ये इस टाइप से जल चुका है। अब हमें क्या करना चाहिए, ये अब आप वीडियो को लास्ट तक देखिए, आपको बहुत अच्छा सा समझ में आ जाएगा।